अस्सलामुअलैकुम। हेलो गाइस, कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। तो ये आज हम एक पीसी बिल्ड हम करने जा रहे हैं। हाई गेमिंग पीसी रेडी कर रहे हैं। टेकन 7 वगैरह भी चलाएगा, फ्री फायर ऑनलाइन गेम्स भी चलाएगा, ये GTA 5 जैसी जैसी HD गेम्स होती हैं वगैरह ये सारी चलाएगा, माइनक्राफ्ट वगैरह भी सारी चलाएगा और PUBG वगैरह भी चलाएगा। ठीक है, तो इसकी स्पेसिफिकेशन आपको मैं बता देता हूँ। इसमें ना Xeon प्रोसेसर लगा हुआ है, उसके अलावा 256 GB की SSD लगी हुई है और 500 GB की हार्ड ड्राइव लगी हुई है। और इसके अलावा इसके अंदर 1 GB का DDR5 का 128 बिट का ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है। तो जो जो भाई बाई करना चाहता है और किसी किस्म की इंफॉर्मेशन लेना चाहता है तो वो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकता है। मैं व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो में भी शेयर कर दूंगा और आपको डिस्क्रिप्शन में भी अपना व्हाट्सएप नंबर भेज दूंगा। जिस जो भाई ये गेमिंग पीसी फुल हाई गेमिंग पीसी Z230 इसका मॉडल है, तो जो बाई करना चाहता है मेरे व्हाट्सएप नंबर पे वो रब्ता कर सकता है। ठीक है, ओके सर, अल्लाह हाफिज़।